आए हैं, सुल्तानपुरी का एरिया है, यहाँ पे हमें काम करना है और जिस बंदे की गाड़ी करने आया वो अभी तक दुकान पे नहीं आया। तो एक पोस्ट में डाल रहा हूँ आज सुबह। बोर्ड है, ये प्लेट का काम करता है लड़का ये। वाकई में आदमी के अच्छे अच्छों के सूखी ठंड है और इस ठंड में बहुत से ये है ना, बहुत से लोग कमेंट तो ये करते होंगे कि भाई बफरिंग मास्टर कौन है, बोर होएंगे। मगर मैं बोर नहीं करता हूँ, कितनी मेहनत जैसे कहते हैं बेहिसाब मेहनत। और अपने बड़ों का भी ख्याल रखिए, अपने छोटों का भी ख्याल रखिए, फैमिली में। Hey you, I think you should know. Hey you, I'm feeling it so. Hey you, now where do you go? Hey you, you should let it flow. I do think you care. Do